अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है सब भैया का? ठीक है। अच्छा जी, ये देखें जी, ये गर्मी की वजह से जावा के हाल, इलेक्ट्रोलाइट भी दिए इनको लेकिन फिर भी नहीं। इसके लिए फिर ये देखें लागट, गर्मी की वजह से मुँह खोल रहे थे, फिर अभी हमने इसके लिए जुगाड़ लगाया है।